So hey, what's up guys, once again good morning and good evening to all of you। तो आज आप देख सकते हैं कि हमने फिर से वो ट्रक वाले गेम स्टार्ट कर दिया है। और देखिए ये पहला ब्लॉग है मेरा ट्रक वाले गेम में। अब देखिए बहुत सारे सिस्टम है इसमें, लेफ़्ट राइट मेरे को लेफ़्ट में खेलने में बहुत इजी लगता है, तो इसलिए मैंने लेफ़्ट चूज़ कर लिया। ये मेरा स्पीकर ऑफ, मैंने स्पिन नहीं किया, अभी 2 घंटे बाकी है अभी स्पिन आने में। मैंने बहुत पहले से खेल रहा हूँ ना ये गेम। और ये देखिए आप, ये मैंने इतने सारे किले खुल चुके हैं। और ये आप डायमंड से, ये मेरा लेवल अप होगा, डायमंड में नहीं है मेरे पास 2 ही डायमंड बाकी, आप देख सकते हैं। और मेरे पास पैसे भी नहीं है, मैंने ड्राइवर भी हायर किए हुए हैं बहुत सारे। नहीं देखिए मेरे पास एक ही ड्राइवर अभी वैसे तो ये सेल कर सकते हैं हम ट्रकों को। अब मेरे पास 2 ट्रक है, एक न्यू ट्रक खरीदे मैंने, और ये जो कॉमन ट्रक मिलती है वो मैंने सेल कर चुका है। और इन 2 ट्रक खरीदे मैंने। और ये देख सकते हैं, मैं आपको ट्रकों के कुछ इंटरनल व्यू भी दिखाऊंगा आगे चल के। अभी देखो आप, मैंने सर्विसिंग के लिए सर्विसिंग कर दी है ट्रक का, सर्विस नहीं था मैं ट्रक। और देखिए कस्टमाइज़ करूँगा मैं ट्रक को, देखो कलर चेंज कर रहा हूँ कैसे। और मैं वो पीछे वाले वो बग्गी का भी चेंज कर सकता हूँ, इधर कार को किट दिखा तो उससे। और ये देखो सीट वीट भी सब चेंज हो जाएगा। ये देखो ये सब डेस्क पे रखने वाले सारे सिस्टम है। हॉर्न देखो, हॉर्न बजाऊँगा मैं, हॉर्न बजा रहा, हॉर्न की आवाज़ आएगी, हॉर्न भी बजेगा। और बहुत सारी चीज़ें होंगी इसमें। और ये देखो ये आप देखो सेल कर सकते हैं ट्रक को। मैं सेल नहीं करूँगा क्योंकि मैंने आगे भी सेल किया था एक ट्रक, तब मैंने जाकर वो ट्रक खरीद लिया। न्यू ट्रक है बहुत सारी, R1 R+ इस टाइप में है कि मैंने ये क्या कहते हैं स्टार्टिंग बेसिक मैंने यहीं से स्टार्ट किया था। अब मैं स्टार्ट करूँगा फ्राइट मार्केट से। फ्राइट मार्केट वहाँ पर देखो मैंने सबसे ज़्यादा रेट वाले बिजनेस में जाऊँगा मैं। मेरी कंपनी की है ना ये 21 पेपर में, वहाँ पर दिखा होगा मैंने कंपनी, और शिव जी का वो जो चढ़ा है वैसा बना होगा। अब देखो मैंने स्टार्ट कर दिया, ड्राइव करूँगा मैं ट्रक को। तो सबसे पहले देखो आप, अभी ये लोडिंग हो चुका है। तो ये बंदा मिल गया, ये बंदा जाएगा, ये देखो ये फंस क्यों रहा है, चलो जल्द फंसने दो चलो। ये गया ट्रक के पास, ये देखो दौड़ रहा है, वाह क्या दौड़ रहा है। देखो ये मेरे को आ गया, ट्रक के अंदर बैठ गया। ट्रक का इंटरनल व्यू देखोगे क्या, देखो पहले पार्किंग में लगाते बस, देखो इंटरनल दिखाते 1 2 3। अच्छा और 360 है ना, ये ऐसा गलती से हो गया। अभी देखो मैं बताऊंगा कितने टाइप के कैमरास भी हैं इसमें। चलो ठीक है, ये लोड हो गया, अब इंटरनल व्यू देखते हैं। चलिए देखिए 1, ये स्टेयरिंग घूम रहा है, वाइपर चल रहा है, देखो यहाँ पे ये साइड मिरर भी आ गया मेरा। इधर देखो वो हॉर्न है, और गियर और रिवर्स गियर है बस। दरवाजा है, सेफ्टी लाइट्स, ये देखो आप ट्रक हॉर्न बज रहा है, लाइट ऑन है। देखो चारों तरफ से व्यू लोड है ट्रक मेरी। तो ये ट्रक मुझे साथ है, इसका काट गया गाड़ी में। और देखो ये मेरा स्लीपिंग लेवल जो है रेड में दिख रहा है आपको, देखो क्या होगा, ये देखो वो जी चल गया भाई ट्रक। तो स्पीड बता रहा है इंडिकेटर में, और मैं पेट्रोल भी 76 है, कम होते जा रहा है। मैं करवा लूँगा आगे चल के। देखो ओके, मैप में मेरा लोकेशन डेस्टिनेशन उधर है। हाँ डेस्टिनेशन के पास में वो रेस्ट स्टॉप मैंने कर लिया, रेस्ट स्टॉप में रेस्ट कर दिया मैंने, आराम से मिलेगा। देखो रेस्ट स्टॉप मिल गया मुझे, ब्लू कलर में। देखो रेस्ट स्टॉप पे जाऊँगा मैं, ये आ गया रेस्ट स्टॉप। ये देखो मैंने रेस्ट किया, सिर्फ कुछ खिला भी देता हूँ। देखो सो गया, कुछ खिला देता है इसको। ये देखो पैसे दे देता हूँ मैं, पैसे आजा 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 आजा, ये भी खा ले। इडली खाएगा क्या, इडली खा ले, चल डोसा भी खा ले, चल समोसा एक समोसा खाएगा क्या, खा ले चल। अरे भाई खा लिया, चलो इसको पेड़ भी भर गया। फिर बढ़ के देखिए हम उसका डिस्टेंस हो जाता है। और बाकी कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे बताइए। ठीक है पोल में देखो मेरी वजह से जाम लग गया, कितना गाड़ी बता दी मैंने, पोल है ये देखो निकाल दी मैंने गाड़ी। ये देखो जाम ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी वरना ये लोग ऐसे। ये देखो कैसे पीछे चला रहा है ट्रक वाला। तो बस वाला बस क्या तो ऑन है, और देखो चल रही है बहुत मस्त। ये क्रूज सिस्टम मैंने ऑन करके चला रहा हूँ। तो ठीक है, और कुछ इन्फॉर्मेशन ये वीडियो देखे। अरे भाई टूटने से बच गया मैं, तो मुझे पेट्रोल की ज़रूरत है, कैसे पीछे चलाते हैं लोग साइड में। कमेंट करिएगा, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे, बाय।